अरे ये दरवाजा कैसे खराब हो गया? हाँ, हमें इस छोटी बात के लिए संभालने दो रिपेयरमैन। मैंने 5 बार दरवाजा ठीक किया है, मुझे बाहर जाने दो। अलविदा भाई, मुझसे संपर्क करें अगर आपको कोई समस्या है रिपेयरमैन। अरे भैया उधार दे रहे हैं क्या? मुझे ये चाहिए। मैं रिपेयरमैन हूं, आप कभी भी नहीं कर पाएंगे। अरे वाह, अब मैं सुरक्षित हूं। मुझसे संपर्क करें अगर आपको कोई समस्या हो रिपेयरमैन। मेरी कार वापस दे। चलो चलो चलो। अरे तुम एक मरे हुए विकृत हो, तुम क्या कर रहे हो भाई? बड़ी मछली का युद्ध। हाय, मुझे खेलने दो। क्या? मैं सिर्फ मछली का बड़ा युद्ध मेरे चेहरे पर आ गया। कमाल कर दिया भैया, तुमने जोकर को फटकार दिया। सुपर अनिर्विन ने बड़े बॉस 5 अरब गोल्ड कॉइन बरतरफ। तुम मेरी खूबी में घुस आए, क्या है? मैं रिपेयरमैन हूँ, कुछ कारण होना चाहिए। आंखें बंद करके महसूस करो। अरे मैं सिचुआन हूँ। मैं ठीक हो गया। तुम्हारे धन्यवाद के लिए मैं तुम्हें एक रहस्य बताता हूँ। इस गेम को डाउनलोड करने पर तुम 11,000 गोल्ड प्राप्त कर सकते हो। मेरी पूरी हॉस्टल खेल रही है। ऐसा देखकर कितना मजा आया। तो मुझे 2 दिन के लिए खेलने दो, स्कूल खत्म हुआ। भाई मुझसे संपर्क करें अगर आपको कोई समस्या है रिपेयरमैन। मेरा मोबाइल वापस दो साला।